ट्रेन के जो लोको पायलट होते हैं वो एक ट्रेन को कितने देर तक चला सकते हैं। इंडियन रेलवे के हिसाब से एक लोको पायलट की ड्यूटी सिर्फ 8 घंटे की होती है। 8 घंटे पूरे होने के बाद वो लोको पायलट को हटाकर दूसरे लोको पायलट को उस गाड़ी में शिफ्ट कर दिया जाता है। पर आपको पता होगा कि भारतीय रेलवे हमेशा लेट चलती है, जिससे ये होता है कि जहाँ से लोको पायलट एक्सचेंज होने वाले थे वहाँ पर वो लेट से पहुँचते हैं। 8 घंटे से बढ़कर वो 10 से 12 घंटे तक ट्रेन को चलाते हैं। इसलिए लोको पायलट के लिए एक स्पेशल सिस्टम बनाया गया है, जिसमें एक लोको पायलट 15 दिन के अंदर में 104 घंटे से ज्यादा काम करता है। तो फिर जितना देर वो ज्यादा काम कर रहा उतना पैसा